दोस्तों कॉप्सिल कफ सिरप क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। ये लगभग 15 मिनट में बहुत जल्दी आराम देती है, जो मल्टी सिम्टम्स को ट्रीट करती है। कफ, सोर थ्रोट और कोल्ड को बहुत अच्छे से ट्रीट करती है, जिससे तीनों में बहुत अच्छा आराम मिलता है। दोस्तों ये कैसे काम करती है देखिएगा। डाइफेनहाइड्रामिन एंटी एलर्जी के तौर पे काम करता है, सोडियम सिट्रेट म्यूकोलाइटिक की तरह काम करता है और अमोनियम क्लोराइड म्यूकोलाइटिक की तरह काम करता है। तो दोस्तों ये तीनों दवाइयाँ मिलके पूरी तरह से खांसी को ठीक कर देती है। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।